Hello, second year. Today we're going to discuss experiment 1.2, which is the centrifuge machine. The basic principle of the centrifuge machine is that the centrifugal force separates the lighter portion of the solution or the mixture or the suspension from the heavier portion. And a centrifuge is a machine by which centrifugation is done. It consists of a head, rotor, carrier, shield that are attached to vertical shaft of a motor and enclosed in a metal covering. The centrifugal force depends on three variables: the mass, the speed, and the radius. The speed is measured in revolutions per minute. The mass is the mass of the solution or the particles that are in the test tube, and the radius is the radius of the centrifuge machine. The particles varying in density, size, and shape sediment at different rates in a centrifugal field. Particles will tend to sediment under the influence of gravity. So the basis of centrifuge is to exert a larger force than the gravitational force to enhance this effect of sedimentation for separating solutions particles from the liquid. The factors affecting the sedimentation are the rotor speed, the radius of the rotor, the effective path length traveled by the sedimentation particles, that is the depth of the liquid in the tube, the size and the shape of the particles, volume fractions of solids present, density difference between the particles and the liquid that the particles are in, and the viscosity of that liquid. After the precipitated pellets gather to the bottom of the tube, the remaining solution is called a supernatant or supernatant. This is mainly used in the separation of serum or plasma from the blood, as you can see in this in the diagram. That this is, for example, the start of the experiment where the blood is mixed together, and here the plasma is at the top and the particles are at the bottom. The serum is at the top and the particles are at the bottom. The supernatant from the precipitate doing analytical reactions and separating two immiscible liquids, etc. Thank you. And now I'm going to show you how the experiment is done. In second year, आज मैं आपको सेंट्रीफ्यूज के बारे में बताने जा रहा हूँ. सेंट्रीफ्यूज मेनली एक मशीन होती है जिसके अंदर आप लोग वाटर या सोल्यूशन और सोल्यूट के वेट के हिसाब से पार्टिकल्स अलग हो जाते हैं. हैवियर पार्टिकल्स नीचे चले जाते हैं, लाइटर पार्टिकल्स ऊपर आ जाते हैं सेंट्रीफ्यूज की बेसिस पे, प्रिंसिपल पे. अच्छा, सेंट्रीफ्यूज जब आप ओपन करते हैं मशीन, तो उसके अंदर आप लोगों को 12 स्लॉट्स नजर आएंगे. ठीक है, लेबल भी हैं 1, 2, 3 से लेके 12 तक. ठीक है, क्लॉक की तरह, फॉर एग्ज़ाम्पल इस तरह करके रख लेते हैं, तो ये क्लॉक आपका बन जाता है. 12 एरियाज हैं और आप लोगों के पास इसका मेन प्रिंसिपल ये है कि आप लोग इसके अंदर इसकी रोटेशन सेट कर सकते हैं और टाइम चेंज कर सकते हैं. पार्टिकल के साइज़ और वेट के हिसाब से वो सेट सेपरेट हो जाते हैं. हायर डेंसिटी पार्टिकल टेंड टू गो लोअर एंड हायर पार्टिकल लोअर डेंसिटी पार्टिकल्स या सोल्यूशंस या वाटर जो होता है वो ऊपर आ जाते हैं. आप ब्लड को सेंट्रीफ्यूज कहेंगे तो नीचे सारे IBCs WBCs हो जाएंगे और ऊपर आप लोगों का प्लाज्मा आ जाएगा. अच्छा, जब आप लोगों ने सेंट्रीफ्यूज यूज़ करना है, आप लोगों को बताया 12 फैक्टर्स हैं, तो आप लोगों ने जब टेस्ट ट्यूब इसकी फॉर एग्जांपल फिल्ड की हुई है, तो मेक श्योर करनी है कि फॉर एग्जांपल एक टेस्ट ट्यूब नहीं चलानी. ये हाई, बहुत हाई रेवोल्यूशंस पर सेकेंड पर काम करते हैं. एक सेकंड के अंदर ये कोई 3 से 4 हज़ार दफ़ा रोटेट करते हैं, तो वो बैलेंस ख़राब हो जाता है, वॉबल करेगा, और देयर इज अ चांस के आपकी टेस्ट ट्यूब भी टूट जाए और सेंट्रीफ्यूज की मशीन के ऊपर भी अफेक्ट आए. तो जब भी आप लोगों ने टेस्ट ट्यूब रखनी है, तो मेक श्योर करना है एक काउंटर बैलेंस हो. फॉर एग्जांपल आप लोगों ने एक नहीं रखनी, अगर ये एक रखी है तो सेम, अगर ये आप लोगों ने 2 ml सोल्यूशन लिया था, 2 ml ब्लड लिया था, तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल 2 ml वाटर लेके आप लोग इसको अगर 12 पे रखा था, तो 6 पे उसके अगेंस्ट आप लोगों ने रखना है उसको काउंटर बैलेंस करने के लिए. ठीक है, 2 टेस्ट ट्यूब्स होंगी, इसी तरह काम कर लेंगे. अगर 2 सैंपल्स हैं, टेस्ट ट्यूब को रिमूव करने का तरीका ये है, फोर्सेप्स के साथ, प्लीज़ फिंगर के साथ ना रिमूव कीजिएगा. अच्छा, फिर बात आ जाती है कि अगर आप लोगों के पास 3 टेस्ट ट्यूब्स हैं, अब ये 12 फैक्टर्स हैं, 12 को आप लोग 3 से डिवाइड करें फॉर एग्जांपल, तो वो आ जाता है 4. तो आफ्टर एवरी थर्ड वन, मतलब एवरी फोर्थ जो ये आप लोगों का फैक्टर होगा, उसके अंदर आप लोगों ने टेस्ट ट्यूब डाल देनी है. फॉर एग्जांपल पहली 12 पे, दूसरी 4 पे आएगी, और तीसरी जो है वो आप लोग 8 पे डालेंगे. तो ये देख सकते हैं, ये 12 पे पहली है, तो 1, 2, 3, और ये 4th पे ये डाल दी, 1, 2, 3, ये 4th पे ये वाली आ गई 8 पे,
और पे 1, 2, 3 और ये फोर्थ पे 12 आ गई, तो इक्वली डिवाइडेड है, तो ये परफेक्टली बैलेंस्ड है। अगर आप लोगों ने इसको फॉर एग्जांपल 3 में डिवाइड कर, 3 डेफिनेटली थी तो अब 4 में करना है, तो आप लोग क्या कहेंगे कि 12 को 4 से डिवाइड करेंगे तो वो 3 आ जाता है। 3 का मतलब है कि हर थर्ड पे आप लोगों ने एक टेस्ट ट्यूब डालने हैं। तो अब मैंने फॉर एग्जांपल 12 पे डाल दिया, 3 पे डाल दिया, 6 पे डाल दिया, एक और मैं टेस्ट ट्यूब 9 पे डालूँगा, ठीक हो गया। तो हर टेस्ट ट्यूब के दरमियान में 2 का गैप आ गया। अच्छा, ये अब मैंने डाल दी थी 4। अगर 5 करनी है तो वो आप लोग या इस तरह करके 4 चला के पांचवी जो है वो 2 की तरह कर सकते हो, या आप लोग 6 रख सकते हो। 12 6 से डिवाइड हो सकते हैं, तो फिर वो मतलब है हर सेकेंड पे 2 पे, 4 पे, 6 पे, 8 पे, 10 पे और 12 पे आ जाएगी। एक ब्लैंक होगा जिसके अंदर आप लोग वैसे ही सोल्यूशन डाल दोगे 2 ml या जितना भी वो होगा टेस्ट ट्यूब का बाकियों में, और आप चला सकते हो। मोर देन 6 आप लोगों को डिवाइड करना पड़ेगा, या फिर पूरी 12 हो तो वो कर सकते हो, या 6 के बाद 6 टेस्ट ट्यूब के बाद आप लोगों को 2 टाइम्स चलाना पड़ेगा। ये आप लोगों का सेंट्रीफ्यूज है। सेंट्रीफ्यूज के अंदर जब आप ये लोग टेस्ट ट्यूब रख लेंगे, ऑन करने से पहले आप लोगों ने लिड क्लोज करना है कि कहीं जो हाई एवोल्यूशन से कोई टेस्ट ट्यूब वगैरह बाहर होकर के ना आती हो, ठीक है। बंद करेंगे, टाइम सेट कर देंगे, ये ऑन हो जाएगी। उतने टाइम के बाद जब आप निकालेंगे तो आप लोगों के पार्टिकल्स अकॉर्डिंग टू साइज़ अलग होना शुरू हो जाएंगे, हो गए होंगे। थैंक यू।